अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सैयद अतीक रहमान और आप देख रहे हैं 95E। ठीक है, और आज हम जिस गाड़ी का रिव्यू लेके हैं वो है सुजुकी स्विफ्ट ओल्ड जनरेशन। ठीक है, ये सुजुकी स्विफ्ट की फर्स्ट जनरेशन है पाकिस्तान में। ओवरऑल वर्ल्ड में भी फर्स्ट जनरेशन थी, इसके बाद सेकंड आई, थर्ड आई, लेकिन वो पाकिस्तान में नहीं आई, लेकिन डायरेक्ट फोर्थ आई जनरेशन पाकिस्तान। आज की वीडियो में हम इसका एक डिटेल रिव्यू देंगे और आपको बताएंगे कि इसकी में कौन सी चीज़ें अच्छी हैं, कौन सी बुरियाँ हैं, और स्पेशल फीचर में बताएंगे। ये समझे रिव्यू प्लस एक्सपर्ट रिव्यू है। ठीक है, और इस गाड़ी को आज के वक्त में लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, और इसके साथ हम इसको ड्राइव भी करेंगे। इंजन नॉइस भी आपको नॉइस होनी सॉरी गड्डी ठीक है, इंजन साउंड सुनवाएंगे आपको। ठीक है, इस गाड़ी की। ठीक है, तो लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर गाड़ी किराए पर लेना चाहते हैं जुनार रेंट कार का नंबर स्क्रीन के ऊपर है, उस नंबर पर रब्ता करें और गाड़ी किराए पर लें। चलें दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं फिर पंजाबी में जा रहा था, लेकिन ठीक है, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रंट लुक पर आते हैं गाड़ी की। तो फ्रंट लुक काफ़ी स्लीक किस्म की आपको लुक देखने को मिलती थी गाड़ी में। इसमें आपको बड़ी बड़ी हेडलाइट्स देखने को मिलती थी, जो कि कुछ निसान GTR, निसान की Z सीरीज़ आती है 350Z, आपने देखी होगी, कुछ उस टाइप की इसकी लाइट्स होती थी। नीचे आपको बड़ी बड़ी हेलोजन लाइट्स, ऊपर इसका टर्न सिग्नल इतने बड़े बड़े देखने को मिलते थे, 2 किलोमीटर दूर से बंदे को पता लग जाना अगले ने इशारा लाया है। ठीक है, ये साइड ग्रिल आपको क्रोम फिनिश में देखने को मिलती थी। बम्पर आपको देखते हैं बॉडी कलर बम्पर है, फॉग लैंप लगे हुए हैं। ठीक है, गाड़ी में इसके साथ अलॉय रिम की तरफ से आ जाए यार। उस टाइम पर जैसे कि आप सब जानते हैं कि करोला कार में आती थी 15 इंच के अलॉय व्हील। यार इस गाड़ी में भी 15 इंच के अलॉय व्हील आते हैं। ठीक है, आते हैं 15 इंच के अलॉय व्हील आते थे। तो जैसा आप यहाँ से देखिए तो काफ़ी स्लीक सी लुक देखने को मिलती थी। एक करैक्टर लाइन थी जो कि इधर से लेकर इस गाड़ी के बैक तक यहाँ तक आती थी लाइट्स तक, और ये कुछ ऐसी लाइट जैसे फ्रंट पर इसकी हेडलाइट्स हैं उसी तरह से बैक लाइट भी थी। बड़ी सी आपको ब्रेक लाइट, टर्न सिग्नल, और आपको रिवर्स लाइट देखने में। बल्ब देखें कितने बड़े बड़े हैं। कार जो चला सकते हैं रोशनी नहीं आ सकती। यहाँ जैसे स्विफ्ट 1.3 DL की बैजिंग है, ऑटोमेटिक भी आती है, इसमें मैनुअल भी आती है, लेकिन एवरेज मैनुअल की ऑटोमेटिक की इतनी अच्छी नहीं है। यहाँ से इसकी बूट ओपन हो जाती है, क्योंकि हैचबैक है तो मिनिमम किस्म की आपको बूट स्पेस देखने को मिलती है गाड़ी में। स्पेयर व्हील यहाँ नीचे ही होता है इसका। यहाँ ये देखें पीले रंग का स्पेयर व्हील, पीला ये रकान है। वैसे लुक आप देख सकते हैं, क्योंकि हैचबैक कार की स्लीक सी लुक दी गई थी। इसमें फ्यूल टैंक यहाँ मिलता था, जो कि 40 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी रखता था। यहाँ तो अभी तक तो मैंने बाहर को बता दिया। यहाँ देखो साइड इंडिकेटर, क्योंकि मिरर के ऊपर कोई मिरर इंडिकेटर नहीं होता था। अब इंटीरियर की बात है, इंटीरियर की तरफ चलते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि इंटीरियर सिंपल लुक में होता था, क्योंकि हैचबैक कार थी, बजट कार में आती थी उस टाइम। तो इसमें आपको काफ़ी चीज़ें फिर भी देखने को काफ़ी अच्छी मिल जाती। पावर विंडो देखने को मिलती थी, विंडो लॉक, पावर मिरर देखने को मिल जाते थे। ये भी बड़ी अच्छी बात थी उस वक्त के हिसाब से। इसके अलावा इसमें इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग आता था। इस तरह का स्टीयरिंग अब आपको तकरीबन APV में भी तकरीबन इस तरह का देखने को मिलता है, वैगन आर में भी है। मीटर की बात करें तो मीटर आप देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत मीटर था उस ज़माने के हिसाब से, काफ़ी अच्छा था। नई जनरेशन का मीटर तो इससे भी बहुत खूबसूरत मीटर है उस गाड़ी का। इसमें मैनुअल ट्रांसमिशन है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी आती है, नहीं कि ये सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी आती है। अगर आप वो लेना चाहते हैं तो पैसे बढ़ें और ले लें। यहाँ आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता था, जिसमें आपको ऑक्स वगैरह ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती थी। AC कंट्रोल एनालॉग्स थे। थ्रो की बात करते हैं तो अच्छी खासी गाड़ी के AC की थ्रो है, बहुत अच्छी थ्रो है इस गाड़ी की AC की। इसके साथ ग्लव बॉक्स यहाँ देख रहे हैं, ये ग्लव बॉक्स है। और जैसे कि मैंने बताया उस ज़माने में पाकिस्तानी को सेफ्टी तो दी नहीं जाती थी, क्योंकि इस लायक ही नहीं हमें समझा जाता था। उन्हें सेफ्टी तो इन्होंने करना की है, जैसे ना एयर बैग ना थे ना थे। हाँ, सीट बेल्ट है, ऐसे नासा जो मारनी। बड़े बड़े से आपको सनशेड्स देखने को मिलते थे। लो जी, दोवें च शीशा को नहीं, बंदा थोड़ा करके वाल ही सीधे कर लेंदा, वो भी को नहीं, उन्हें हाथ दफाओ ऐ भी नहीं रखना। यहाँ देख सकते हैं हिफाजत देखने को मिलता था। यहाँ से इसकी हो जा फ्रंट बोनट इतों ओपन होता है, जोर लाना पैंदा वो, लेकिन उस तो पहले ऐसी पिछली सीटां की तरफ
यहाँ देख सकते हैं। लो जी ये ओपन हो गई, पिछली सीट के ऊपर जगह ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक अच्छा ठीक है। एक गल ए देखो, एक कप होल्डर देखने में मिलता सी, देखो जरा पूरा हिलदा पे कप होल्डर वो भी पूरा हिल रहा है। बैक पर भी पावर विंडो देखने को मिलती थी आपको गाड़ी में। इसमें इंजन दिखाती हूँ, मतलब की बात ये थी इस गाड़ी में कि बजाय ये, हालांकि है तो ये हैचबैक कार है, लेकिन इसमें हैचबैक वाली गाड़ी में इंजन जो है इस्तेमाल था वो नहीं हुआ है। इसमें 1300 सीसी इनलाइन 4 सिलेंडर ड्यूअल 16 वॉल्स वाला इंजन इस्तेमाल हुआ है, जो कि जितना बड़ा इंजन आपको करोला में देखने को मिलता था GLI XLI में, उतना बड़ा इंजन इस गाड़ी में देखने को मिलता था। और क्योंकि ये बॉडी वाइज छोटी है, वज़न कम है, तो ये इंजन इसको लेके भागता भी काफ़ी तेज़ था। और ये कई दफ़ा करोला XLI को टक्कर भी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की टक्कर देती थी ये गाड़ी, और कई दफ़ा ज़्यादातर जीतती जाती थी क्योंकि वज़न कम था इसका और स्पीड जल्दी पकड़ लेती थी ये गाड़ी, स्पीड बड़ी जल्दी पकड़ती थी। अब आप एक दफ़ा इसकी साउंड की इंजन की नॉइस चेक करवाएंगे, मतलब साउंड चेक करवाएंगे, फिर इसकी एग्जॉस्ट की साउंड चेक करवाते हैं आपको। गाड़ी को अब इसकी कुछ चीज़ें भी मैं बता दूं कि इसमें क्या क्या चीज़ें एक आई नहीं पाकिस्तान में, लेकिन कॉन्सेप्ट के तौर पे लेगी। और इसमें स्पोर्ट वेरिएंट भी आता था जो पाकिस्तान में कभी नहीं आया। इसके साथ इसके कॉन्सेप्ट बनाया गया था, 2 डोर भी आई थी, ये गाड़ी नहीं आई पाकिस्तान में। इसके कॉन्सेप्ट लेके इन्होंने EV कार बनाई थी, EV कार मतलब फुली इलेक्ट्रिक कार, वो तो कंसेप्ट था, वो तो कभी आई नहीं। जबकि 2 डोर और स्पोर्ट कार इनकी बाहर के मुल्क में ऑफिशियली लॉन्च की गई, जो कि वो पाकिस्तान में कभी आई नहीं। अब हम इसकी टेस्ट ड्राइव करते हैं और टेस्ट ड्राइव के बाद आपको अपने फाइनल ओपिनियन। अब टेस्ट ड्राइव स्टार्ट करते हैं। शायद जी लाइट तो बोलो, लाइट ने भी सही है मेरी। एडा बड़ा बल्ब ला देता, बड़ा बड़ा है, जान दो ऐसे तो ज़्यादा लाइट नहीं लग सकती। चलो ठीक है, अब अपना हम टेस्ट ड्राइव स्टार्ट करते हैं। पहले इसको हम ऐसे लेके जाएंगे, फिर वहाँ से वापस ले आएंगे और हमारी टेस्ट ड्राइव पूरी हो जाएगी। ठीक है, तो चलें स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। पहला गियर लगाते हैं और छोड़ते हैं गाड़ी को। और ये देख सकते हैं, ये पावर स्टीयरिंग का होने का यही फ़ायदा है कि गाड़ी मूवेबल बहुत जल्दी होती है। ये देख सकते हैं, ब्रेक बहुत ज़बरदस्त किस्म की है। ये इसके मोड़ लें हम, ब्रेक बहुत ज़बरदस्त किस्म की है। यहाँ तो धोई हुई है इसलिए इसकी ब्रेक ऐसी लग रही है। अब हम इसको थोड़ा सा भगा के देखेंगे क्योंकि 1300 सीसी इंजन है। पावर रिस्पॉन्स देखेंगे इसका, तो पावर रिस्पॉन्स देखा आपने, गाड़ी भागती बड़ी तेज है। तो अब यहाँ हम इसको लगा देते हैं। तो अब यहाँ हम इस गाड़ी को खड़ा कर देते हैं और अपना रिव्यू हमारा यहाँ ही खत्म होता है। बाहर चल के मैं अपने फाइनल ओपिनियन देता हूँ आपको इस गाड़ी के मुताबिक। दोस्तों यहाँ हमारा आज का रिव्यू खत्म होता है इस गाड़ी के मुताबिक। मैं अपनी ओपिनियन दूँ तो गाड़ी में पावर काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि एक बड़ा इंजन छोटी गाड़ी होने की वजह से गाड़ी में पावर बहुत ज़्यादा है। इसका फ्यूल माइलेज जैसा कि हम सुनते हैं और जैसा कि हमने देखा है, इसकी फ्यूल माइलेज ठीक है, इतनी अच्छी भी नहीं और इतनी बुरी भी नहीं है। ठीक है, इसके अलावा इसकी कंफर्टेबल राइड है, इतनी हार्श कंफर्टेबल तो नहीं लेकिन कंफर्टेबल राइड है। और पावर स्टीयरिंग देखने को मिलता है, ABS ब्रेक देखने को मिल जाती है, फ्रंट और बैक पर स्टर्ट, बैक पर ट्विस्ट बीम और फ्रंट डिस्क बैक ड्रम ब्रेक है, ये इसमें चीज़ें हैं। तो यहाँ हमारा आज का रिव्यू खत्म होता है सुजुकी स्विफ्ट के मतलब। मुझे उम्मीद है आपको ये रिव्यू पसंद आया। अगर आपको हमारा ये रिव्यू पसंद है, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। और गाड़ी अगर किराए पे चाहिए तो जिना रेंट कार का नंबर स्क्रीन के ऊपर अवेलेबल है, आप उस नंबर पर रब्ता करके कोई भी गाड़ी किराए पर ले सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।